सोचो अगर तुम बिना दिमाग के भी सोच सको, याद रख सको और चीजें सीख सको। अरे रुको, ये कोई साइंस फिक्शन नहीं है, ये सच है। एक ऐसा जीव जो दिखने में तो सीधा सादा लगता है, लेकिन उसके अंदर छुपा है नेचर का ऐसा चमत्कार जो साइंटिस्ट को भी हैरान कर देता है। जेलीफिश के पास कोई दिमाग नहीं होता, ना ब्रेन, ना हार्ट, ना बॉन्स, लेकिन फिर भी वो अपने आसपास के माहौल को ऑब्जर्व करके रिएक्ट कर सकती है और कुछ हद तक चीजें सीख भी सकती है। मतलब बिना दिमाग के भी दिमाग चलाना, इसे कहते हैं नेचर की जादूगरी। ऐसे और भी शॉकिंग फैक्ट्स जानने हैं तो फॉलो करो, क्योंकि आगे और भी दिमाग उड़ाने वाले फैक्ट्स आने वाले हैं।